अगर आप नोएडा से गुड़गांव आते हैं या फिर आप दिल्ली से गुड़गांव आते हैं या लेट से गाजियाबाद से गुड़गांव आते हैं और बाय रोड आते हैं, मेट्रो से नहीं आते, मतलब आप गाड़ी चला के आते हैं, तो अगर आप घर से सुबह 6-7 बजे निकल गए तो आप फटाक से पहुंच जाते हैं बिल्कुल। लेकिन अगर आप गलती से भी 9-9:30 के आसपास निकले हैं तो भाई मैं बता रही हूँ कि दिल्ली से गुड़गांव पहुंचने में मुझे 1.5 घंटा, 2 घंटा, 2.5 घंटा, 3 घंटा तक लगा है। और जब बारिश हुई है ना तब तो 4-5 घंटे आराम से बिताए हैं मैंने नई पीपीटी बना ली भाई एक बार बैठे बैठे अगले क्लास के लिए। कोई टेंशन नहीं, बैठो गाड़ी में। और कभी टैक्सी वाले 1500 तो कभी 1600 तो कभी बहुत पैसे दिए हैं टैक्सी के भी। तो दोस्तों, जब ट्रैफिक इस तरीके का बहुत ही ज्यादा बेहतरीन हो जाए तो हम किस तरीके के अंग्रेजी फ्रेजेस बोल सकते हैं, ये अगर आप ट्रैफिक में चाहें तो वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, जैसे बहुत ज्यादा ट्रैफिक है तो कहिए इट्स एक्सट्रीमली कंजेस्टेड, राइट। कभी कभी ना बड़ी इधर उधर, जैसे महिपालपुर वाला ये जो वो है अपना टोल, कोई गाड़ी इधर से इधर भगी जा रही है, कोई इधर से इधर भगी जा रही है, कोई कुछ कर ले रहा है, भाई क्या हो गया यार, फंसे रहो, निकलेंगे ही कभी ना कभी, राइट। लेकिन ये जो सब इधर उधर भाग रहे होते हैं तो इसको कहते हैं इट्स अ टोटल ग्रिड लॉक, इट्स अ टोटल ग्रिड लॉक। ओके, और कभी कभी ऐसा होता है कि बिल्कुल 1-1 घंटे गाड़ी वहीं खड़ी हुई है, बस ऐसे इंच भर के आगे बढ़ रही है, राइट। तो कहते हैं वी आर मूविंग एट अ स्नेल्स पेस। ओके, और जब एकदम जैसे ऑफ कोर्स आप ट्रैफिक में फंसे हो तो गाड़ी ऐसे लगी रहती है एकदम आगे पीछे कई 100 गाड़ियां, तो कहते हैं इट्स बम्पर टू बम्पर। ओके, और जब आप देख लेते हैं ना महिपालपुर वाला जाम, तो भाई मैं तो कहती हूँ भाई यहाँ लगेंगे आराम से, घंटे लगेंगे, बैठो। तो मैं कैसे कहती हूँ अंग्रेजी में, मैं कहती हूँ वी आर गोइंग टू बी हियर फॉर आवर्स, यानी हम यहाँ कई घंटों तक बैठे हैं। अब एक सेंटेंस आप मुझे बताइए, बेवजह हॉर्न मत बजाओ, अंग्रेजी में कैसे बोलोगे ये कमेंट करके बताओ। नहीं पता तो कम बैक फॉर द नेक्स्ट वीडियो, आई विल गिव यू द आंसर। टिल देन लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।